रमता जोगी साहित्य संसार जो ग्रुप है, इसने आमंत्रित किया। उसके लिए मैं श्री हरिंद्र प्रसाद यादव फ़कीर जी, जो स्वयं एक सशक्त कवि हैं, और आपके दूसरे आयोजक जो आपके संस्थापक हैं मनोज कुमार जी, आप दोनों का आभार प्रकट करता हूँ। इस कोरोना काल में जिस प्रकार का ये आपदा काल है और जिस प्रकार की वातावरण चारों ओर बना हुआ है, उस समय आप जैसी संस्थाएं जो इस प्रकार के कार्यक्रम लगातार आयोजित कर रही हैं, मैं तो उसे कहूँगा कि एक प्रकार का महायज्ञ है। हम लोग का समय अच्छी प्रकार से सिर्फ पास ना हो, बल्कि एक शुद्ध स्वच्छ साहित्य का, भारतीय संस्कृति का प्रचार प्रसार हो हम लोगों में। इस प्रकार के कार्यक्रमों से जुड़ें, उनमें स्वयं भाग लें या देखें, तो जो हमारा तनाव इस समय आने की नौबत आ जाती है, उसमें हम बहुत अच्छी तरह से उससे छुटकारा पा सकते हैं। तो मैं आप लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद करना चाहता हूं मुझे यहाँ बुलाने के लिए, जुड़ने के लिए और आपकी उपस्थिति के लिए। इसके साथ ही धन्यवाद करना चाहता हूं फेसबुक का भी, जो ये साधन बना। सेतु बन गया आज फेसबुक मित्रों से भेंट कराने को, एक मुक्तक फेसबुक को अर्पित करता हूँ। सेतु बन गया आज फेसबुक मित्रों से भेंट कराने को, मीत प्रीत और गीत सुहाने मधु संबंध जुटाने को, जीवन को कुछ अर्थ मिला आभार तुम्हारा फेसबुक, जीवन को कुछ अर्थ मिला आभार तुम्हारा फेसबुक, गली गली में यूं ही भटका ऐसा संगम पाने को, सेतु बन गया आज फेसबुक मित्रों से भेंट कराने को। तो चलिए, अभी आप लोग जुड़ चुके हैं तो समय धीरे धीरे फिर ऐसे ही कटता जा रहा है, तो काव्य पाठ आरंभ करते हैं। और सर्वप्रथम मैं कुछ दोहे माँ शारदे के चरणों में अर्पित करना चाहता हूँ। नमन करें माँ शारदे, आ जाओ इस द्वार, पल के राह बिछा रखी करते हैं मनुहार, माँ वाणी मुखरित करो सिद्ध करो उद्गार, हो मेरी नैया तुम ही हो पतवार, माँ तुम ही हो पतवार, प्रज्ञा दो उज्ज्वल हमें, प्रज्ञा दो उज्ज्वल हमें, भावों में रसधार, कर दो जगमग शारदे शब्दों का संसार, माँ शब्दों का संसार, और शब्द हमारे मंत्र हों, शब्द हमारे मंत्र हों, कर दे सुख संचार, रग रग भर दो रागनी बिनती बारंबार, माँ बिनती बारंबार, पुलकित मन से शारदे सजा दिया दरबार, बच्चों को आशीष दो विनय करो स्वीकार, माँ विनय करो स्वीकार। आज रक्षाबंधन का त्यौहार है, तो आज विशेष तौर पर इस कार्यक्रम के लिए मैंने कुछ दोहे लिखे हैं। देखें कैसे बन पड़े, जल्दी जल्दी में मैं आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ। देता है संदेश यह राखी का त्योहार, देता है संदेश यह राखी का त्योहार, सागर से भी है बड़ा भाई बहन का प्यार, सागर से भी है बड़ा भाई बहन का प्यार, और राखी में बहना जड़े अपने दिल के फूल, राखी में बहना जड़े अपने दिल के फूल,
भाई के सब दुख हरे उसका यही उसूल, भाई के सब दुख हरे। दिनेश नागर जी, बहुत प्रणाम आपको, बहुत बहुत सादर प्रणाम आपकी उपस्थिति को। राखी में बहना जड़े अपने दिल के फूल, भाई के सब दुख हरे उसका यही उसूल। और राखी लाए नेह की और दुआ का हार, राखी लाए नेह की और दुआ का हार, भाई का जीवन बने हर बहना का प्यार, भाई का जीवन बने हर बहना का प्यार। इस तरह की जो एहसास है वो हम सब महसूस करते हैं। इस उम्र में भी बच्चे होते हैं, तब भी युवावस्था में भी, कि भाई बहन का जो प्यार है उसका तो कहीं कोई मुकाबला है ही नहीं। तो राखी में बहना भरे सारा अपना प्यार, राखी में बहना भरे सारा अपना प्यार, खुश मेरा भाई रहे करती रहे गुहार, खुश मेरा भाई रहे। राजन निगम जी आ गए और प्रशंसा कर रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। नाज साहब शानदार दोहे बोल रहे हैं। अजीत अजय अज्ञात जी, मैं देखता हूँ इसके बाद और काफ़ी लोगों के कमेंट्स आए हैं जो निकल गए पीछे, मैं आप सभी का धन्यवाद करता हूँ। तो भाई से बहना कहे ले लूँ तेरी पीर, भाई से बहना कहे ले लूँ तेरी पीर, खुशियाँ तेरे साथ हों हर पल मेरे वीर, खुशियाँ तेरे साथ हों हर पल मेरे वीर। और बीच में कोरोना की बात भी मैंने डाल दी, दोहा था दूसरा लिखा था लेकिन बदल दिया वो चरण मैंने। कोरोना में बह गया राखी का त्योहार, कोरोना में बह गया राखी का त्योहार, बहना है इस पार अब भाई हैं उस पार। बहुत बहुत धन्यवाद वाजपेयी जी, लक्ष्मी शंकर वाजपेयी जी सुंदर बोल रहे हैं, नीरज कुमार मनचंदा जी, इंदु निगम जी, सविता सौरभ जी, कृष्ण कुमार नाज साहब, वीना अग्रवाल जी, नेत्राम भारती जी, हरेंद्र प्रसाद यादव जी, इंदु निगम जी, मनचंदा जी, अजय अज्ञात जी, आप सभी का राजेंद्र निगम जी, आप सभी का बहुत बहुत आभार धन्यवाद। तो कोरोना में बह गया राखी का त्योहार, बहना है इस पार अब भाई हैं उस पार। और देखिए, जब भाई दूर होते हैं तो दोनों ओर बहना की ख़ास तौर पे क्या मनस्थिति होती है हम उसका अंदाज़ लगा सकते हैं। तो बहन बड़े प्यार से जब राखी आती है, अगर परदेश में भी है भाई तो भूलती नहीं है उसे, तैयारी पता नहीं कब से शुरू कर देती है और एडवांस में राखी भेजती है, वहाँ दुआएं भेजती है अपनी। बहना राखी भेजती भैया है परदेश, बहना राखी भेजती भैया है परदेश, धागे धागे में गुथा भाव भरा संदेश, धागे धागे में गुथा भाव भरा संदेश। और एक तिरंगे के 3 रंग हम सब जानते हैं कि केसरिया शौर्य और पराक्रम इंगित करता है, हरा रंग हरियाली उत्पादन इंडस्ट्रियलाइजेशन ये सारी चीज़ें इंगित करता है, सफ़ेद रंग सत्य और शांति का प्रतीक है। वहाँ मेरा मन का कवि कहता है कि ये रंग जो हमारे देश की एक बहुत बड़ी विशेषता है कौमी एकता की, अगर हम राजनीति को एक तरफ दरकिनार कर दें तो एक अनोखी कौमी एकता हमारे को देखने को मिलती है हमारे देश में। तो ये रंग उस कौमी एकता को भी दर्शाते हैं। देखिए एक मुक्तक, रंग केसरिया हिंदू है जी, अपना चेहरा बीच में, मुझे तो बीच में ही दिख रहा है मनचंदा जी। चलिए, रंग केसरिया हिंदू है और हरा है मुस्लिम भाई, मध्य चक्र में पंथ अनेकों
है रंग धवल ये ईसाई, है तिरंगा जान हमारी, ये शानो बान हमारी है तिरंगा जान हमारी, ये शानो बान हमारी है। इसे कभी ना झुकने देंगे, इसे कभी ना झुकने देंगे। सबने मिलकर शपथ उठाई, इसे कभी ना झुकने देंगे। और एक मुक्तक और कौमी एकता दर्शाते हुए, पारस मेरे देश की मिट्टी अमृत निर्मल पानी है, धरती पहने हीरे मोती ओढ़े चूनर धानी है। रहे कहीं भी बसे कहीं भी, धर्म अलग हो या भाषा, रहे कहीं भी बसे कहीं भी, धर्म अलग हो या भाषा। इस मिट्टी का बच्चा बच्चा, इस मिट्टी का बच्चा बच्चा पहले हिंदुस्तानी है। इस मिट्टी का बच्चा बच्चा पहले हिंदुस्तानी है। और एक मुक्तक जो मैं हमेशा पढ़ता हूँ, आज सोच रहा था टाल कर जाऊँ क्योंकि बहुत पढ़ चुका हूँ, आप सबने सुना होगा तकरीबन, लेकिन मन नहीं मानता, मैं पढ़ देता हूँ। रहे कहीं कितने ऊपर, रहे तिरंगा ऊपर हो, दिखे जहाँ तक ये दुनिया, दिखे तिरंगा ऊपर हो। लिए तिरंगा हाथों में, भरे उमंगे हर मन में। लिए तिरंगा हाथों में, भरे उमंगे हर मन में। जिए तिरंगे के नीचे, जिए तिरंगे के नीचे, मरे तिरंगा ऊपर हो। दिखे जहाँ तक ये दुनिया, दिखे तिरंगा ऊपर हो। जी, ये तो एक पक्ष है, लेकिन एक दूसरा पक्ष भी है। आज हम जिस तिरंगे पर गर्व करते हैं और नारे लगाते हैं, जय हिंद और भारत माता की जय के, और आज़ादी की और स्वतंत्रता की बातें करते हैं, लेकिन इस स्वतंत्रता को दिलाने में, इस आज़ादी को दिलाने में जो लाखों लोग शहीद हो गए पिछले 100-150 साल में, उनमें से हम किस किस को कब कब याद करते हैं, कभी अपनी आत्मा से पूछें। एक मुक्तक कुछ इस तरह से लिखा मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं अधिकांश मुक्तक भी और रचनाएं भी प्रयास किया है मैंने कि मैं जो कहीं नहीं पढ़े हैं वही मैं आज पढ़ूँ। एक दो ऐसी भी होंगी जो पढ़ चुका हूँ, लेकिन प्रयास मेरा है ये सारे के जो अभी तक मैंने पढ़े, पहली बार ही पढ़ रहा हूँ। तो पहला ये मुक्तक भी कहीं नहीं पढ़ा मैंने। मज़े लूटते हैं हम सारे आज़ादी के भारत में, मज़े लूटते हैं हम सारे आज़ादी के भारत में, किससे हम भूले हैं लेकिन कुर्बानी के भारत में। मज़े लूटते हैं हम सारे आज़ादी के भारत में, किससे हम भूले हैं लेकिन कुर्बानी के भारत में।
किस किस को है याद बताओ, कहाँ भगत सिंह जन्मे कब। किस किस को है याद बताओ, कहाँ भगत सिंह जन्मे कब। नमन किया किस किस ने उनको, खुशहाली के भारत में। नमन किया किस किस ने उनको। और इस टीस को लेके एक गीत बन पड़ा है, ये भी मैं पहली बार ही पढ़ रहा हूँ। जो आज हमारे देश में जो कौमी एकता देखने को मिलती है, हमारे स्वतंत्रता संग्राम में भी लगातार वो कौमी एकता दिखने को मिली। हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, पारसी हो, किसी भी तरह के लोग, किसी भी इलाके के लोग, गुजरात के, बंगाल के, कहीं के भी ले लें, सबने कुर्बानियाँ दी हमारे देश को, देश की इस आज़ादी के लिए। तो वहाँ से एक दर्द उभरता है। एक गीत देखिए मैं प्रस्तुत करना चाहता हूँ। देव देश की, हमारे देश को देव देश ही बोलते हैं, देवताओं का देश बोलते हैं, वहीं से लिया है। देव देश की देख दुर्दशा, ये आंखें आज भरी मेरी। मात भारती हमें पुकारे, तुम आज बजाओ रणभेरी। भूल गए सब गांधी जी को, सारी उनकी नीति डुबाई। लाल बाल और पाल भुलाए, भूले हैं सब वल्लभ भाई। याद नहीं अब करता कोई, याद नहीं अब करता कोई, नौरोजी दादा भाई को। महादेव देसाई भूले, नेताजी की सुध बिसराई। सभी और कोहराम मचा है, गद्दी अब तो हो बस मेरी। मात भारती हमें पुकारे, तुम आज बजाओ रणभेरी। राजगुरु आजाद भगत सिंह, दुर्गा भाभी याद न आई। विस्मिल मजरुल अशफाकुल्ला, सबकी हमने चाह भुलाई। भरी जवानी बड़ी शहादत, बिसराई सभी शहीदों की। वंदे मातरम गाना भूलें, किसने ऐसी जुगत भिड़ाई। बड़ा दर्द हो रहा है पंक्तियाँ पढ़ते हुए मुझे। कहीं किसी प्रकार का इसमें राजनीति नहीं थी आज़ादी से पहले, चाहे हिंदू था, चाहे मुस्लिम था, चाहे कोई भी था। अशफाकुल्ला का तो सभी जानते हैं कम से कम, के फांसी पे जाते समय भी उसके फोटो पर वंदे मातरम ही था। यहाँ आजकल पता नहीं क्या क्या चर्चा चल रही है, वो चर्चा तो करना ठीक नहीं है, लेकिन हाँ दर्द ज़रूर है। भरी जवानी बड़ी शहादत, बिसराई सभी शहीदों की। वंदे मातरम गाना भूले, किसने ऐसी जुगत भिड़ाई। जो वासंती चोले की थी, आज पड़ी है डगर अंधेरी। मात भारती हमें पुकारे, तुम आज बजाओ रणभेरी। और अंतिम है, सेवक मालिक बनकर बैठे, करते रहते खूब कमाई। सेवक मालिक बनकर बैठे, करते रहते खूब कमाई। रखवालों ने घर की दौलत, लूट लूट कर सारी खाई। एक आह्वान है इसके बाद, सेवक मालिक बनकर बैठे, करते रहते खूब कमाई।
रखवालों ने घर की दौलत लूट लूट कर सारी खाई। बहुत सो चुके बहुत खो चुके, कितना और तुम्हें खोना है। बहुत सो चुके बहुत खो चुके, कितना और तुम्हें खोना है। जागो और जगाओ सबको, और न सोना मेरे भाई। चोर उचक्के मजे उड़ाए, पनप रही बस हेरा फेरी। मात भारती हमें पुकारे, तुम आज बजाओ रणभेरी। मात भारती। इसके बाद मैं इसी प्रकार का एक गीत और पढ़ना चाहता था, लेकिन मैं सोचता था कुछ माहौल को बदली करूं, तो इसी गीत में से एक प्रेम गीत निकल कर आया है। गज़ल नुमा प्रेम गीत है, प्रस्तुत करता हूं आपको। थोड़ा सा चलते हैं, थोड़ा सा माहौल अलग तरह का लेते हैं। मैंने अपनी छाया पर भी बेरहमी से वार किया है। जी, नासा भारत माता की जय बोले। नासा बहुत बहुत शुक्रिया। वंदे मातरम। जी, मैंने अपनी छाया पर भी बेरहमी से वार किया है। आज उजाला देता तुमको, मैंने तम स्वीकार किया है। मैंने अपनी छाया पर भी बेरहमी से वार किया है। आज उजाला देता तुमको, मैंने तम स्वीकार किया है। और यह कैसी चाहत है जिसने लाचार विहग के पर काटे। विहग हम सब जानते हैं, पक्षी को कहते हैं। और जो पक्षी, बहुत लोग हैं जो पक्षी बहुत प्यारा लगता है उसको घर में पाल लेते हैं, पिंजड़े में कैद करते हैं, उसके पर काट देते हैं, उड़ ना पाए, हमें छोड़ ना जाए। तो वही भाव यहाँ पर लेकर के आया हूँ। एक सांकेतिक भाषा है, प्रतीक के रूप में प्रयोग किया है। यह कैसी चाहत है जिसने लाचार विहग के पर काटे। नीलम दीक्षित जी आ गई हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, स्वागत है। मैंने अपनी छाया पर भी बेरहमी से वार किया है। आज उजाला देता तुमको, मैंने तम। बबीता गर्ग जी आ गई हैं, बहुत बहुत स्वागत है। मैंने तम स्वीकार किया है। और यह कैसी चाहत है जिसने लाचार विहग के पर काटे। यह कैसी चाहत है जिसने लाचार विहग के पर काटे। कैसी है अकुलाहट जिसने हर सीमा को पार किया है। आज उजाला देता तुमको, मैंने तम स्वीकार किया है। और ये पंक्तियाँ विशेष रूप से मैं आपका ध्यान चाहूँगा कि मैं मीरा का पागलपन हूँ। मैं मीरा का पागलपन हूँ, तुम गालिब की शोख गज़ल हो। मैं मीरा का पागलपन हूँ, तुम गालिब की शोख गज़ल हो। दोष किसे दूँ, मैंने खुद ही बाधाओं से प्यार किया है। मनु शाश्वत जी आ गए, बहुत बहुत स्वागत है आपका। मैं मीरा का पागलपन हूँ, तुम गालिब की शोख गज़ल हो। दोष किसे दूँ, मैंने खुद ही बाधाओं से प्यार किया है। और मैं लाया सावन के झूले, रंग अबीर सभी फागुन के। मैं लाया सावन के झूले, मैं लाया सावन के झूले, रंग अबीर सभी फागुन के। तुमने चाही दीवाली बस उल्फत का व्यापार किया है। तुमने चाही दीवाली बस उल्फत का व्यापार किया है। आज उजाला देता तुमको, मैंने तम स्वीकार किया है। और मैं बंसी की धुन पर नाचा, तुम अंग्रेज़ी धुन पर थिरके। मैं बंसी की धुन पर नाचा,
तुम अंग्रेजी धुन पर थिरके, जीत न जाऊं मैं इस डर से। मैं बंसी की धुन पर नाचा, तुम अंग्रेजी धुन पर थिरके, जीत न जाऊं मैं इस डर से। छोटा खुद किरदार किया है, आज उजाला देता तुमको, मैंने तम स्वीकार किया है। और अंतिम है, मैं तो ठहरा प्रेम पुजारी, मक्ते का शेर कह सकते हैं इसे। मैं तो ठहरा प्रेम पुजारी, डिग जाऊं आसान नहीं है। मैं तो ठहरा प्रेम पुजारी, डिग जाऊं आसान नहीं है। मेरे निश्चय ने ही अक्सर तिनके को पतवार किया है। मेरे निश्चय ने ही अक्सर तिनके को पतवार किया है। आज उजाला देता तुमको, मैंने तम स्वीकार किया है। मैंने अपनी छाया पर भी बेरहमी से। तो मैं स्किप करता हूँ जो कुछ मैंने रखा था पढ़ने के लिए। एक समस्या पर और आता हूँ। एक बहुत ज्वलंत समस्या है हमारे देश की, वो है प्रदूषण की। और जब हम प्रदूषण की बात करते हैं तो सीधे सीधे सीमित रह जाते हैं पर्यावरण के प्रदूषण तक। लेकिन दुर्भाग्य से प्रदूषण सामाजिक, मानसिक, सांस्कृतिक हर प्रकार का प्रदूषण घर करता चला जा रहा है। तब एक गीत बन गया किसी तरह से। ये गीत मेरा दिल्ली दूरदर्शन से भी प्रसारित हुआ है, लीजिए मैं प्रस्तुत करता हूँ। है दाग घने पर दिखे नहीं, है दाग घने पर दिखे नहीं, नित कीचड़ में धंसते हैं। आ जाए भूले से इंसान, सारे उस पर हंसते हैं। है बात निराली शहरों की, नकली है हर चीज़ यहाँ। एक कंक्रीट के जंगल में दिल पत्थर के बसते हैं। है दाग घने पर दिखे नहीं, कीचड़ में धंसते हैं। आ जाए भूले से इंसान, सारे उस पर हंसते हैं। है बात निराली शहरों की, नकली है हर चीज़ यहाँ। एक कंक्रीट के जंगल में दिल पत्थर के बसते हैं। भूल गए सब छाँव नीम की, भूल गए सब अमराई। भूल गए सब छाँव नीम की, भूल गए सब अमराई। सावन के सब झूले भूले, भूल गए हैं शहनाई। फागुन वाला प्यार भुलाया, भूले जगमग दीवाली। वासंती मधोशी भूले, भूल गए हैं पुरवाई। शूल उगाए अपने हाथों, जख्मों से अब डरते हैं। शूल उगाए अपने हाथों, जख्मों से अब डरते हैं। एक कंक्रीट के जंगल में दिल पत्थर के बसते हैं।